अबकारी गुइंदा संस्था तरफु कप सिरप जबत बरगढ़ आंबोफना थाना भुक्ता पातिकार पड़ा ठानु 324 बोतल कप सिरप जबत करिछे पुलिस। बेआईन हिसाबे चालान बेले जबत करिछे अबकारी विभाग। संबलपुर अबकारी गुइंदा संस्थार भटली अबकारी थाना स्टाफ कर तरफु पातिकार पड़ा ठाने सकालू रेड होता। सकाल 8टा समय आमर संबलपुर गुइंदा संस्था आउ भटली अबकारी मिलित पेट्रोलिंग करता समय एक गुइंदा सूत्र आम खबर पाइलु जे भोक्ता पातिकार पड़ारे एक ह्यूज एमाउंटर कफ सिरप गच्छित अच्छी। तेणु उक्त खबर अनुसार आम से जगह जाइलु पातिकार पड़ारे आम जीवार आम जड़े व्यक्ति जहाँ नाम कि रंजित पातिकार को अटकईलु और पाखर 324 टी कोडेन मिक्सड कफ सिरप बोतल आम जबत कर। अबकारी गुइंदा संस्था तरफु कप सिरप जबत बरगढ़ आंबोफना थाना भुक्ता पातिकार पड़ा ठानु 324 बोतल कप सिरप जबत करिछे पुलिस। बेआईन हिसाबे चालान बेले जबत करिछे अबकारी विभाग। संबलपुर अबकारी गुइंदा संस्थार भटली अबकारी थाना स्टाफ कर तरफु पातिकार पड़ा ठाने सकालू रेड होता। सकाल 8टा समय आमर संबलपुर गुइंदा संस्था आउ भटली अबकारी मिलित पेट्रोलिंग करता समय एक गुइंदा सूत्र आम खबर पाइलु जे भोक्ता पातिकार पड़ारे एक ह्यूज एमाउंटर कफ सिरप गच्छित अच्छी। तेणु उक्त खबर अनुसार आम से जगह जाइलु पातिकार पड़ारे आम जीवार आम जड़े व्यक्ति जहाँ नाम कि रंजित पातिकार को अटकईलु और पाखर 324 टी कोडेन मिक्सड कफ सिरप बोतल आम जबत कर।